देखिए, एक प्रॉब्लम है जो बोट के यूजर्स को बहुत देखने को मिली है। जब वो अपना बोट का डिवाइस अपने मोबाइल से एयरबड्स कनेक्ट करते हैं तो उन्हें कभी कभी आवाज़ ही नहीं आती है, कनेक्ट हो जाता है बट साउंड आता ही नहीं है, या कभी एक ही कान में आता है। ठीक है, तो उसे हम कैसे सही करें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, अगर आपके फ़ोन में एक ही कान में आवाज़ आ रही है तो हो सकता है आप किसी इलेक्ट्रिक चीज़ के पास में हैं। अगर आप किसी एंटीना के बहुत पास खड़े हो जाएंगे, नेटवर्क एंटीना जैसे एयरटेल टावर ये सब, तो कनेक्टिविटी में इशू आता है, तो इस रीज़न से भी आती है प्रॉब्लम। तो ऐसा कुछ है तो आप जिस कान का नहीं बज रहा है उस वाले कान वाले एयरडॉप्स को निकालिए अपने कान से और यहाँ पर ऐसा डाल दीजिए और वापस से निकाल के कान में लगा दीजिए, तो ये वो बजने लग जाएगा। ठीक है, और अगर फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है कि आपके इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई हो, सॉफ्टवेयर की इशू। सॉफ्टवेयर इशू है तो सॉफ्टवेयर इशू एक ही तरीके से सही होता है, जो कि रीसेट करने से। रीसेट करने का तरीका आपको पता ही होगा, नहीं पता है तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। देखिए, रीसेट करने के लिए आपको क्या करना है, आपका जो देखिए ये अंगूठा है, एक अंगूठा यहाँ रखिए। रुकिए, मैं इसे कैमरे को अच्छे से सेट कर लूँ फिर आपको बताता हूँ। तो एक अंगूठा इस वाले पे रखिए, एक अंगूठा इस वाले पे लोगों पे रखिए, जैसे ये और ये। अब ये देखिए लाइट जल बुझ होगी और बंद होके ऑन हो जाएगी। देखिए ये रेड वाली जली, बंद हो गई। अब ये रीसेट हो जाएगा इसे बंद करते साथ ही, और ये कनेक्ट होने के लिए रेडी है। अब आपका साउंड भी आएगा। तो अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं, मैं आपको उसका सलूशन बता दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।